के साथ हैं हम, वो हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स या जंतुओं का वर्गीकरण, कि किस आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण किया जाता है या एनिमल्स का क्लासिफिकेशन किया जाता है। आज हम उसके सीक्वेंस को लर्न करने का ट्रिक आपको समझाएंगे। जिन फ्रेंड्स ने प्लांट क्लासिफिकेशन या पादपों का वर्गीकरण का ट्रिक ना देखा हो तो वो प्लीज़ जाकर चेक कर सकते हैं, क्योंकि हमने उसका भी वीडियो अपलोड कर रखा है और बहुत ही कम समय में आप वो भी लर्न कर सकेंगे। तो अब जो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे हम एनिमल क्लासिफिकेशन या जंतुओं का वर्गीकरण के जो अलग अलग ये स्टेप्स हैं इनको लर्न कर सकते हैं। सबसे पहले स्टेप्स देख लेते हैं। फर्स्ट स्टेप है किंगडम, देन फाइलम, देन सब फाइलम, देन क्लास, देन ऑर्डर, देन फैमिली, देन जीनस, देन स्पीशीज़। तो बच्चों को ये सीक्वेंस लर्न करने में बहुत ही मुश्किल आती है, जिसके लिए मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि जो ट्रिक मैंने बनाई है उसके मीडियम से बच्चे बहुत ही कम समय में इसे लर्न कर सकें और कभी कोई भी कंफ्यूजन ना हो। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगी मैं, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया है, जिसमें मैंने प्लांट के क्लासिफिकेशन के लिए ट्रिक बताई है, तो वही पॉइंट इसमें भी मैं रिपीट कर रही हूँ कि यहाँ पे आप देखेंगे कि फाइलम है और इसके नीचे सब फाइलम है। तो ये इसमें आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। और वो ये कैसे नहीं कंफ्यूज होंगे, वो इस तरीके से कि सभी को पता है कि ऊपर लिखते हैं टॉपिक और नीचे लिखते हैं सब टॉपिक। तो फाइलम को समझ लीजिए कि टॉपिक है और सब फाइलम मतलब सब टॉपिक है। तो ऊपर टॉपिक नीचे सब टॉपिक, तो इसलिए फाइलम ऊपर होगा और सब फाइलम नीचे होगा। तो स्टार्ट करते हैं ट्रिक। ट्रिक क्या है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। देखिए ट्रिक क्या है। ट्रिक ये है कि किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में। फर्स्ट पार्ट स्टोरी का ये है, किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में। सेकंड पार्ट है, मैडम ने ऑर्डर दिया फैमिली को बुलाकर लाना है, जीन्स पहनकर नहीं आना है, स्पेशली मम्मी पापा को लेकर आना है। होप सो आपको ये अब तक लर्न भी हो गई होगी स्टोरी कि किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में। तो मैडम ने ऑर्डर दिया कि फैमिली को बुलाकर लेके आना है, जीन्स पहन के नहीं आना है, स्पेशली मम्मी पापा के साथ आना है। तो अब देखते हैं कि इस स्टोरी को कैसे रिलेट करते हैं हम इन डिफरेंट सीरीज को लर्न करने के लिए। किंगडम से हमने जो कीवर्ड बनाया है वो है किरण। देन फाइलम से हुआ है फाइट, फाइलम से हुआ है फाइट। देन सब फाइलम, सबके साथ, सब फाइलम सबके साथ। देन क्लास में, तो क्लास एज इट इज है। तो याद करेंगे, किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में, इसका मतलब है किंगडम, किरण किंगडम, PHY फाइट तो फाइट, सबके साथ तो सब फाइलम। और मैंने आपको ये पहले ही बता दिया कि जो फाइलम है फाइलम के नीचे आएगा सब फाइलम। तो जहाँ सब आएगा वहाँ पे आपको क्लास नहीं लिखना है, आपको फाइलम लिखना है, क्योंकि टॉपिक ऊपर सब टॉपिक नीचे। तो किंगडम मतलब किरण, फाइलम मतलब फाई से फाइट, सब फाइलम मतलब सबके साथ, क्लास मतलब क्लास में, कि किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में। इतना लर्न हो गया आपको, किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में। KI से किरण, PHY से फाई से फाइट, सब से सबके और साथ, देन क्लास, क्लास में, किरण की फाइट हुई सबके साथ क्लास में। अब स्टोरी के सेकंड पार्ट पर चलते हैं कि मैडम ने क्या ऑर्डर दिया है। जब भाई किरण की फाइट हो गई है सबके साथ क्लास में, तो मैडम ऑब्वियसली उसे ऑर्डर देंगी, और ऑर्डर क्या देंगी देखते हैं। मैडम ने ऑर्डर दिया फैमिली को बुलाकर लाना है, जीन्स पहनकर नहीं आना है, स्पेशली मम्मी पापा को लेकर आना है। अब रिलेट करते हैं। मैडम ने ऑर्डर दिया फैमिली को बुलाकर लेके आना है, जीन्स पहनकर नहीं आना है, स्पेशली मम्मी पापा को लेकर आना है। तो फ्रेंड्स ये है ट्रिक आप लोगों के लिए। होप सो इस ट्रिक की हेल्प से आप बहुत ही कम समय में एनिमल क्लासिफिकेशन या जंतुओं का वर्गीकरण याद कर सकते हैं।
और यहाँ पे इंग्लिश मीडियम में लिखा हुआ है। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए बता दूं कि जो हिंदी इंग्लिश मीडियम में लिखा है सेम एज इट इज़ वो हिंदी मीडियम में भी हैं, तो उनको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और अगर हिंदी मीडियम में वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट कर दीजिए, ताकि जिन बच्चों को ना समझ में आए तो मैं उनके लिए हिंदी मीडियम में भी अपलोड कर सकूं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें, ताकि आप तक ऐसे वीडियो और हम पहुंचाते रहें। थैंक यू।